और गाइस महिंद्रा वालों ने सर्विस इतनी अच्छी दी है, इतना सेटिस्फाइड है हम बहुत ज्यादा कि गाड़ी में किसी तरह कोई आवाज नहीं है, डिग्गी में। वेलकम टू आवर चैनल। तो आज हम अपनी थार की डिलीवरी लेने जा रहे हैं, जो सर्विस करवाई थी 30,000 वाली। हाँ 30,000 वाली, नई की नई 30,000 सर्विस करवाई थी, वो डिलीवरी लेने जा रहे हैं। फिलहाल जा रहे हैं रास्ते पे, अभी आ रहे हैं और अभी आ रहे हैं महिंद्रा वाले लेने। देखो किस पे लेने आते हैं। फिलहाल चौक पे खड़े हैं। और इस साइड से आएंगे। फोन आया अभी महिंद्रा से कि 5-7 मिनट में आपको लेने के लिए आ रही है। क्या लेने आएगी? पीरी गाड़ी आएगी, पीरी बुलेरो, महिंद्रा की पीरी बुलेरो। तो गाइस आ गई महिंद्रा की बुलेरो। ये बाइक है, बाइक के आगे है, काफी आगे। अभी आपको जूम करके दिखाते हैं, क्योंकि अपने फोन में बहुत जूम है, हमारे पास बहुत ज्यादा जूम है। वो आ रही, कैमरे की हेल्प से लग रहा है कि अभी पहुंची बस 1 मिनट में ही। और अभी दिखाते हैं, देखो ये देखो कितनी दूर गई। तो ये आ गई है जी हमें लेने के लिए बुलेरो, महिंद्रा की बुलेरो। ये मोडली भाई ने। अरे भाई, अरे चलिए सर। तो चल पड़े महिंद्रा की बुलेरो में बैठ। अच्छी सर्विस दे रहा है। अच्छी सर्विस दे रहा है महिंद्रा। अपने कस्टमर के ध्यान रख रही है भाई, बढ़िया है, पूरा सेटिस्फाइड कर रहे हैं। वैसे बोला 5 से 7 मिनट था, पर भाई आ गए 2 मिनट में ही। और जी पहुंच गए हैं वर्कशॉप में, महिंद्रा के वर्कशॉप। बहुत धन्यवाद आपका। तो ये खड़े अपने ब्लैक बेस्ट 8888 डन है, तैयार। तो हमने तैयार कर दी। तो अभी जा रहे बिलिंग करने, बिलिंग लूटेंगे अभी हमको। अभी मेरे मन में मैं भी बोल दूं। तो ये खड़ी गाड़ी बिलिंग हो गई है, और बिलिंग होती है अब चलते हैं अपने घर पे। फिलहाल अपनी सर्विस वगैरह सब कुछ हो चुकी है। हमें मिला ये कूपन मिले हैं 3 सर्विस के लिए। लेबर वगैरह, पार्ट वगैरह पे डिस्काउंट है, सारा लिख रखा है इस पे। पार्ट पे 15 डिस्काउंट लेकर के 15% डिस्काउंट व्हील अलाइनमेंट बैलेंसिंग पे 20% ड्राइविंग पे 20% टैबलेट। काफ़ी बॉस काफ़ी चीज़ दे दी, वैसे इतना काफ़ी है। अभी मेरे महिंद्रा की क्या कह रहे हो अभी? कौन कहता महिंद्रा खातिरदारी नहीं करता। देखो कॉफ़ी दे दी, ठीक है। वहाँ से लेके आया हमें अपने व्हीकल से गाड़ी पे लेने के लिए, सारी फैसिलिटी करी, कोई दिक्कत नहीं आई हमें ये चीज़ में भी। तो फिलहाल अपनी कॉफ़ी पीते हैं पहले। तो भाई चल दिए हैं, अपने गेट पास वगैरह दे दो के बाहर आ चुके हैं। और अपनी भाई साहब कितने का बिल आया, आपने कितने का पे किया? आंसू पे करके आया। आंसू ने क्या है पे? 9245 रुपये है। थर्ड 30,000 वाली सर्विस पे है। हाँ 30,000 सर्विस का। और एक चीज और चेंज हुई है। क्या चेंज हुआ है? एसी का कुछ कोई रिकॉल कर रखी है, कुछ पता नहीं क्या है, जो एसी पाइप वगैरह है कुछ, तो वो रिकॉल पे आ रखे है, तो वो चेंज किया है। तो अब चलते हैं कुछ खाने के लिए, क्योंकि भूख भी लग रही है। आज दूसरी गाड़ी लेके नहीं आए। आज किस में आए थे? बस में आए थे आज हम बस में आए। ठंडा मौसम था तो हम मौसम देखो, मौसम बारिश का मौसम। बारिश का मौसम क्या, बारिश आई है पर यहाँ रेवाड़ी नहीं आई। और ये बेनिफिट सबसे अच्छा हो गया कि रेवाड़ी बारिश नहीं आई, नहीं तो रेवाड़ी में चलना बुरा हाल हो जाती है। देखो बारिश में इस गाड़ी में मतलब चौड़ा चौड़ा सा, बड़ा बड़ा सा, बड़ा अच्छा सा फील हो रहा है।
भाई गाड़ी गाड़ी है यार, थार थार है, कुछ कहो। थार थार है और सब बेकार है। और गाइस महिंद्रा वालों ने सर्विस इतनी अच्छी दी है, इतना सेटिस्फाइड हम बहुत ज्यादा कि गाड़ी में किसी तरह कोई आवाज नहीं है। डिग्गी में आवाज थी वो भी खत्म कर दी, छत पे तो आवाज आई नहीं थी। किस्मत ऐसी खराब है, पर छत में से आवाज आती नहीं जब हम सर्विस करवाने आते हैं तब, कभी कभार आती है। और सारा बिल्कुल ओके कर रखा है। और गाइस अपनी YouTube फैमिली के लिए कुछ सरप्राइज है, वो हम बता नहीं सकते अभी। सरप्राइज है, कहीं जाने का सरप्राइज है, कहाँ जाते वो बताएंगे आपको जब निकलेंगे तब। अभी कुछ नहीं बता रहे। प्लान है ट्रिप पे, एक ट्रिप का प्लान है, उसी के लिए मैं सर्विस तो करवानी थी, पर प्लान कर रहे हैं कुछ। सारा तेल निकाल लिया ना, निकाल लिया भाई ना, ऊपर दी थी गाड़ी थी इसकी, तो कुछ प्लान कर रहे हैं, उसकी भी शॉपिंग वगैरह करेंगे तो आपको दिखाएंगे। शॉपिंग करने के बाद जिस दिन निकलेंगे उस दिन बताएंगे हम कि हमारा कहाँ जाने का क्या प्लान हो रखा है, तो उससे पहले नहीं बताएंगे। वैसे मौसम जबरदस्त है आज। हाँ, मौसम बिल्कुल ठंडा हो रखा है, मस्त। तो गाइस फिलहाल कुछ खा रहे हैं, और ये है अपनी कोक, और ये आंसू की थम्स अप टेस्ट थंडर क्रंची मोमोज, और लिए है क्रंची मोमोज। तो गाइस देखिए मोमोज ठंडे करने की टेक्निक, निंजा टेक्निक, और ये है क्रंची मोमोज। तो गाइस पेट पूजा करके और चल दी है। ये देखे गाइस, गाय अपने दांत साफ कर रही है, दांत साफ कर रही है, ब्रश कर रही है, वायर खा रही है वायर से। और ये जाम, रेवाड़ी का जाम, यहाँ जाम लगभग मिलता ही है, लगभग नहीं परमानेंट मिलते हैं। तो गाइस सामने का नजारा देखिए, तो ये देखिए गाइस पहाड़ों का नजारा, व्यू कितना प्यारा व्यू है, ग्रीनरी, बिल्कुल हरा हो रखा है पहाड़। और इस साइड देखिए पहाड़ों के नज़ारे अलग ही रहते हैं। वैसे ये भी मौसम वाइज बदलते रहते हैं, बारिश में अलग, गर्मी में अलग, सर्दी में अलग। और सामने देखिए एक अलग सा कुछ पहाड़ सा ये दिख रहा है, बादल। क्या जा रहा है भाई ये? मैं भी यही देख रहा हूँ, दिख रहा है वाइट से कलर का, आपको दिख रहा हो कैमरे में? एक जगह ही है बस। हाँ एक जगह पे, क्या है ये? और भाई यार देखो फोटोग्राफी कर रहे हैं, अलग फील हो भाई इसका। हाँ बिल्कुल अलग फील आती है भाई, पुलिया के नीचे अलग फील आती है। और मौसम देखो कितना प्यारा हो रखा है, साइड से ग्रीनरी, पहाड़, फोटो अच्छी आती है। आज इस टाइम तो फोटो का लुक क्या लगा जाए। ये रहा सैनिक स्कूल, और इसके दूसरी साइड ये हॉस्टल है। ये रहा हॉस्टल, उस साइड का स्कूल। और इतना बड़ा व्यू है इनका ग्राउंड कि हर गेम खेला जा सकता है यहाँ पे, हर गेम। देखिए गाइस ट्रैक्टर्स, पहली बार देखे ऐसे ट्रैक्टर जाते। मैं जाते हुए ट्रैक्टर पहली बार देखे हैं। यूं जाते लंबे। हाँ, और ये आ गए अपने पाली फाटक पे। आज यहाँ हुई थी बारिश, बढ़िया वाली, मस्त गजब बारिश आई थी, झमाझम। भाई साहब एक बार तो पूरी बस टपकली कर दी थी बारिश। साली कोई ऐसी जगह नहीं बच रही जहाँ से बारिश आ ना रही है उस बस में। सारे तो खड़े हो गए थे।
सारी सवारी खड़ी हो गई, सारी सवारी खड़ी हो गई थी, ऐसी टपकने लगी। ऐसी टपकली बस थी कि बस बात रेवाड़ी तक अगर बारिश आ जाती तो पूरी बस छतरी लेनी पड़ती बस में। बुरा हाल था। आज तो ऐसी बस पहली बार देखी हमने कि जो इतनी टपकली हो। टपक कैसी बस थी आंसू? टपकली बस, इधर देख, टपकली बस थी क्या? वो देख, गाइस वो व्यू देखो, ये वाला कुछ अलग ही है भाई। ये कुछ अलग ही है भाई। एलियन पेलियन अपनी लाइट भेज रहे हैं लगता है ऊपर से। हाँ थोड़े दिन पहले न्यूज़ तो आ रही थी, एलियन, क्या? एलियन से कुछ सिग्नल्स भेज। हाँ यहाँ तो कुछ है, यहाँ कुछ है, उस पहाड़ के पीछे कुछ ना कुछ गड़बड़ है, जरूर है। नया भाई ये सूरज है, सूरज मिलेगा यहाँ सूरज भाई साहब। ये देखो उठा रखी है, टो कर रखी है, कौन सी है भाई ये? इयोन, हुंडई इयोन। तो गाइस रात को ट्रेजेडी हुई है, पूरा हाईवे जल गया, पूरा हाईवा जल गया, ट्रक जल के खाक हो गया। खाक हो गया ट्रक के इधर भी टायर हुआ है तक। भाई, यहाँ हुआ है कुछ रात को, भी ये जला दिख रहा, यहाँ हुआ है कुछ, क्या हुआ यहाँ है? भी कुछ ना कुछ जला है। यही था वो ट्रक, और यहाँ से उठा के फिर उसको साइड डाल के आए हैं, उससे क्रेन से दूर साइड पटक के आए हैं क्रेन से। तो ये देखिए गाइस सामने जो पत्थर ये दिख रहे हैं पहाड़ से, ये पहाड़ नहीं है, ये अपने कुंड का अपने पहाड़ जो हम जो पत्थर पत्थर काटते हैं उनका ये वो जो खेरा बोलते हैं इस साइड, तो वो चीज है कचरा, पत्थरों का कचरा होता है, वो चीज है ये, वो डाल के पहाड़ बना रखा है। गाइस वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें, और जो भाई नए अपने चैनल को देखते हैं वो भी अपने चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें, और अपने वीडियो पे थम्स अप जरूर दे। थम्स अप का मतलब क्या? थम्स अप मतलब लाइक जरूर दे, थम्स अप कोक वाली नहीं, लाइक जरूर दे। तो मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, बाय।